एक बार की बात है, एक बिल्ली और एक खरगोश जंगल में रहते थे। दोनों अच्छे दोस्त थे। एक दिन उन्हें खाने के लिए कुछ नहीं मिला तो उन्होंने मिलकर खाना खोजने का सोचा। बिल्ली ने पेड़ों पर चढ़कर फल लाए और खरगोश ने जमीन से सब्जियां निकालीं। दोनों ने मिलकर खाना पकाया और खुशी खुशी खाया। तभी एक शिकारी आया, लेकिन बिल्ली ने झट से उसे देखा और खरगोश को चेतावनी दी। दोनों जल्दी से भाग गए और एक गुफा में छिप गए। उस दिन के बाद वे और भी अच्छे दोस्त बन गए और हमेशा साथ रहते थे।